Hello, CSINET aspirants. I hope all of you are doing perfectly well. So today I'm here to share a notification with you. But before that, let me tell you कि result आ चुका है. आप लोगों को पता है कि CSIR का जो examination है जो 23 में हुआ था June को 8th of June को जो exam हुआ था उस June का जो score card है वो आ चुका है. इसका मतलब now you can see your result. You just have to go to the website and you have to put your application number and your date of birth. उसके बाद एक number verification आता है वो कर दो. बाद यू कैन सी योर रिजल्ट. तो दैट्स ऑल. यू कैन सी योर स्कोर कार्ड. बट अभी तक कट ऑफ रिलीज नहीं हुआ है. कट ऑफ रिलीज होगा सिर्फ और सिर्फ यू कैन नो योर मार्क्स आउट ऑफ 200 में मिला है तुम्हें सिर्फ पता चलेगा. बट कट ऑफ क्या था अभी तक डिक्लेयर नहीं हुआ है. बट देयर इज दिस नोटिफिकेशन विच आई फाउंड वेरी हेल्पफुल एंड आई कैन रीड इट आउट टू यू. इट सेज जॉइन CSIR UGC नेट डिसंबर 2022 एंड जून 2023. तुम लोगों को पता है कि दो CSIR के एग्जाम्स को मर्ज करके इस बार का CSIR एग्जाम हुआ था. जहां पे बोला गया है फॉर जूनियर रिसर्च फेलोशिप एंड लेक्चरशिप वॉज कंडक्टेड बाई द NTA कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट मोड ऑन 6th, 7th एंड 8th ऑफ जून 2023 इन 5 सब्जेक्ट्स एट 544 सेंटर्स इन 425 सिटीज अक्रॉस द होल कंट्री एंड फॉर द बिलो मेंशन डिटेल्स. तो यहाँ पे डेट दिया गया है उसके शिफ्ट दिए गए हैं जो जो सब्जेक्ट के ऊपर एग्जाम हुआ था वो दिए गए हैं. बट विच आई फाउंड रियली हेल्पफुल इज दैट किस किस सब्जेक्ट में कितने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स रजिस्टर्ड किए थे एंड कितने नंबर ऑफ स्टूडेंट अपियर्ड किए हैं. एज यू कैन सी दैट इफ यू टॉक अबाउट द सब्जेक्ट लाइफ साइंस तो नंबर ऑफ रजिस्टर्ड स्टूडेंट इज 52,779 और अपियर्ड हुए हैं 37,510. उसके बाद इन योर लाइफ साइंस shift 2 I have seen that 52,699 and appeared candidates are 40,658. Then chemical science 61,559, appeared candidates 44,429. In mathematical science registered candidates are 52,432, appeared candidates it's quite less, there are 38,002. In physical science 44,835 is the number of appeared candidate number of registered candidate and the appeared candidates are 32,671. After that in earth science we have 9,723 candidates which has registered and the appeared candidates are 6,620. So that makes the total registered candidates at 2000. Okay. So the total registered candidates are 274,027 and appeared number of students are like 199,830. So this is the total statistics of students which has registered and appeared, from which you can at least approximately think that how tough the competition is going to be. Now after that we can come to this point. You see, in the second point, it has been mentioned the post-exam questions, provisional answer keys, and recorded responses of candidates were hosted on the NTA website. You can check the website over here from 14/6/2023 to 16/6/2023. And challenges were invited from the candidates. Challenges received were verified by the experts, and verified finalized answer keys were used for scoring. Iska matlab ye hai ki जैसे एग्जाम हो गया था आंसर की पब्लिश किए गए थे. फिर उसके बाद एक टाइम पीरियड दिया गया था जिसके थ्रू तुम आंसर की को चैलेंज कर सकते थे. आंसर की तुम लोग चैलेंज कर दिए. उसके बाद उन लोगों ने एक्सपर्ट्स को दिखा के एक्सपर्ट्स लोगों को दिखा के उस आंसर को वेरीफाई करके फाइनल आंसर की उन लोगों ने तैयार किया और उसके बेसिस पे स्कोर कार्ड बनाए हैं. स्कोर्स ऑफ द एग्जाम्स आर नाउ होस्टेड ऑन https://csirnet.nta.nic.in जो वेबसाइट सबको पता है. Candidates can log in to their website using their application number and date of birth and view or download or print their respective scorecard. Very good. This is a very important news. So, तुम लोग अपना scorecard देख सकते हो अभी. मतलब 200 में तुम्हें CSIR में कितने marks मिले हैं? That you can see. Okay. So, I'm talking about mostly. Now, you see over here that no scorecard will be dispatched to the candidates in the hard copy by post or through email. So, जो तुम्हारा scorecard है, वो you can only get the soft copy. I mean, you can just take a print out or you can take a hard copy from the website. That's fine. But no hard copy will be delivered to your home. You will get the PDF. You have to take the print out or hard copy by your own. The PDF is everything. Now, on number five, it says merely appearing and possessing scorecard doesn't confer any right
कैंडिडेट फॉर फर्दर सिलेक्शन. तो जो भी सिलेक्शन प्रोसीजर है, सिर्फ इस स्कोर कार्ड से कोई भी सिलेक्शन प्रोसीजर गारंटी फाइड नहीं है. स्कोर कार्ड सिर्फ रिलीज हुआ है, कट ऑफ अभी तक रिलीज नहीं हुआ है. अनटिल एंड अनलेस द कट ऑफ कम्स, यू कैनॉट क्लेम दैट यू आर एलिजिबल टू गेट एडमिटेड और एनी सिलेक्शन टू एनी सॉर्ट ऑफ रिसर्च फॉर समथिंग. Once they will release the cutoff, then you can decide whether JRF has been qualified or whether the lectureship has been qualified. So I think this message is clear. After that, in number 6, it has been mentioned the eligibility criteria, self-declaration, various documents, etc. of the eligible candidates shall be verified as per norms specified in the bulletin. December 2022, June 2023, at subsequent stages, NTA does not have any responsibilities towards the correctness or genuineness of the uploaded information, documents, etc. during the application process. बोला गया है कि जैसे ही तुम्हारा ये examination वगैरह clear हो जाता है, उसके बाद अगर तुम कहीं पे जा रहे हो for PhD admission और कहीं पे भी assistant professor apply करते हो, सारे documents वगैरह हैं वो फिर से वेरीफाई किए जाएंगे. एंड डेफिनेटली ट्रस्ट मी, यूजुअली अगर तुम पीएचडी ले जाते हो तो ये थोड़ा बहुत प्रोसेस लेता है, लाइक एक दो महीने तीन महीने टाइम लेता है, बाद तुम्हारा लाइक फेलोशिप आना शुरू होता है. पीएचडी ऐसे तो हमने भी ऐसा देखा है कि ज्वाइन होने के बाद ही बच्चों का थोड़ा टाइम लग रहा है, उसके बाद उनका फेलोशिप एक साथ आ रहे हैं. तो दैट इज अ वेरी शॉर्ट प्रोसेस, डोंट वरी अबाउट दैट. वो शॉर्ट प्रोसेस में फिर से वेरीफाइड किया जाएगा तुम्हारे सारे डॉक्यूमेंट्स को. और एनटीए किसी भी तरीके की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना नहीं चाहता. तुमने जो भी डॉक्यूमेंट्स अपलोड किए थे, तुमने अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी पे सही डॉक्यूमेंट्स अपलोड किए. एनटीए इज नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर एनी सॉर्ट ऑफ लाइक अगर किसी ने गलत डॉक्यूमेंट अपलोड किया है या किसी ने कुछ भी गलत करा है डॉक्यूमेंट्स को लेके, एनटीए रिस्पॉन्सिबल. जो बाद में स्क्रूटिनाइज होगा, जो बाद में तुम्हारे डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन होगा, उसके थ्रू फाइनलाइज होगा कि तुम्हारे डॉक्यूमेंट सारे सही है या नहीं. उसके बाद बोला जा रहा है द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एनटीए इज लिमिटेड टू इनवाइटिंग ऑनलाइन एप्लीकेशन, कंडक्ट ऑफ द एंट्रेंस टेस्ट, डिक्लेरेशन ऑफ द स्कोर्स एंड प्रोवाइडिंग द कंप्लीट डेटा टू द काउंसिल ऑफ साइंटिफिक रिसर्च फॉर फर्दर एक्शन देयर एट देयर एंड. तो एनटीए ने अपने साइड से साफ बोल दिया है, देखो भाई सीएसआर ने बोला है एग्जाम लेने के लिए हमें, तो हमारा काम है कि हम सिर्फ एप्लीकेशन प्रोसेस कंडक्ट करवाएंगे, के बाद बच्चों को एडमिट कार्ड प्रोवाइड कराएंगे, उसके बाद हम लोग जो सेंटर्स है उस सेंटर्स में बच्चों के एग्जाम्स लेंगे, एग्जाम्स लेने के बाद हम उनको स्कोर कार्ड दे देंगे. बस इतना तक ही हमारा काम था, प्रोवाइडिंग द कंप्लीट डेटा, ओके, डिक्लेरेशन ऑफ द स्कोर्स एंड प्रोवाइडिंग द कंप्लीट डेटा टू द काउंसिल ऑफ साइंटिफिक एंड इंडस्ट्रियल रिसर्च फॉर फर्दर एक्शन टू देयर एंड. जैसे ही हमने स्कोर कार्ड डिक्लेयर कर दिया है तो बस हमारा काम यहां से खत्म हो जाता है. अब जो सीएसआर करेगा वो अब जो काम है वो सीएसआर करेगा, काउंसिल ऑफ साइंटिफिक रिसर्च एंड इंडस्ट्रियल साइंटिफिक एंड इंडस्ट्रियल रिसर्च करेगा. हमारे एंड से कुछ काम नहीं, हमारे एंड से काम खत्म हो चुका है. और नंबर 8 में बोला गया है द सर्टिफिकेट्स टू द क्वालिफाइड कैंडिडेट बाय एनटीए आफ्टर द डिक्लेरेशन ऑफ द फाइनल रिजल्ट बाय सीएसआर. जैसे ही सीएसआर कट ऑफ को डिक्लेयर करता है, सीएसआर जैसे ही कट ऑफ को डिक्लेयर करेगा, वैसे ही एनटीए क्या करेगा, तुम्हें फाइनल सर्टिफिकेट देगा कि तुम्हें क्वालिफाइड by NTA after the declaration of the final result by CSR. CSR result declare कर देगा. मतलब NTA का काम था exam लेना, exam का centers बनाना और exams के बच्चों का application process कराना, उसके बाद admit card देना, उसके बाद exam कराना, उसके बाद score card देना. score card तक NTA का काम खत्म हो गया है. अब CSR decide करेगा कितना cut off होगा, कितना cut off नहीं होगा. उसके बाद जैसे वो cut off का मामला हो जाता है, NTA certificate निकाल के बच्चों को दे देगा. That's all. So this is all the whole information. I think this information was helpful and thank you very much for this. I think this information was helpful and you can see the number of candidates, like this is the important data, ki kitna number of candidates is there hue the. From there you can actually a glimpse that how tough or how easy it was. So I think this information is helpful and thank you very much for now. Thank you.